आपने शुरू किया 2010 में 150 लोग मार दिए। जब आप कांग्रेस पूछना चाहता हूं, एक ने महबूबा मुफ्ती के साथ सरकार बनाई, दूसरे ने उमर साहब के साथ सरकार बनाई। आपने 2010 और 2016 में लगभग 400 कश्मीरियों को पैलेट गन के जरिए मार दिया। उस यूथ को कौन जवाब देगा? सैकड़ों हमारी बच्चों की बीमारी चली गई। मेरे कश्मीर के यूथ को क्या मिला? शुपिया में एक बहुत बड़ा तालीमी इदारा, उसको आपने चंद महीने पहले सील कर दिया। कश्मीर फलाहम ट्रस्ट के सैकड़ों स्कूल बंद कर दिए।